Today is day 2 of our journey. It is 7 September 2022 और अभी हम लोग ऑलमोस्ट 40% कवर कर चुके हैं अपनी जर्नी का। अभी यहाँ से कोलकाता है 1426 किलोमीटर, बट विल हैव टू गो टिल सिलीगुड़ी। एंड अभी थोड़ा सा रुके थे यहाँ पे, अभी फिर से रहना है। लेट अस कंटिन्यू।